الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام, پچھلے جمعے کے خطبے میں گفتگو کی گئی تھی کہ نماز ایک ایسا فریضہ ہے کہ جب سے اللہ رب العزت نے اس دنیا میں نبیوں اور رسولوں کو مبعوث فرمایا ہے, انسانوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے بھیجا ہے, اسی وقت سے یہ عبادت نبیوں اور رسولوں پر اور ان کے ماننے والوں پر فرض رہی ہے, ضروری رہی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس کی حیات کیا تھی, اس کی شکل و صورت کیا تھی, اس کے پڑھنے کے اوقات پانچ تھے یا اس سے زیادہ یا اس سے کم تھے, لیکن یہ عبادت کسی نہ کسی شکل میں ہر امت پر فرض رہی ہے. اور اس سلسلے میں آپ کے سامنے قرآن کریم کی مختلف آیات پیش کی گئی تھی. آج کے خطبے میں جو گفتگو کرنا ہے مجھے وہ یہ ہے, جیسا کہ میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے اس عبادت کو کس قدر اہمیت دی ہے, اس بات کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ تقریباً 100 مقامات پر اللہ تعالی نے لفظ صلاۃ کا ذکر فرمایا ہے, اور اس کے علاوہ دیگر الفاظ بھی اس کی تاکید اور اہمیت کے لیے اللہ رب العزت نے دوسرے طریقوں سے بھی اس فریضے کا حکم دیا ہے. ان 100 الفاظ میں سے یا 100 مرتبہ میں سے اللہ رب العزت نے 51 دفعہ لفظ صلاۃ کو لفظ قیام یا لفظ اقامت کے ساتھ ذکر فرمایا ہے. اللہ رب العزت نے صلوا الصلاۃ نہیں فرمایا ہے, اللہ تعالی نے ادوا الصلاۃ نہیں فرمایا ہے, بلکہ اللہ رب العزت نے لفظ قیام اور اس سے بننے والے الفاظ لفظ اقامت اس کے ساتھ لفظ صلاۃ کو ذکر فرمایا ہے. اور میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے رکھی اس میں بھی اللہ تعالی نے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, نماز کو قائم کرو. اللہ تعالی نے یہ نہیں فرمایا نماز ادا کرو, نماز پڑھو, اللہ تعالی نے فرمایا اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرو. اس طرح کی آیات قرآن میں 8 دفعہ آئی ہے, اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرو. اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے اپنے نیک بندوں کی صفات جہاں بیان فرمائی ہے,
वहां छह मर्तबा अल्लाह ताला ने यह जिक्र किया है, अल्लज़ीना युकीमून सलात, ये अल्लाह के वो नेक बंदे हैं जो नमाज कायम करते हैं। पढ़ने की बात नहीं, नमाज पढ़ते हैं, नमाज अदा करते हैं, बल्कि नमाज को कायम करते हैं। छह दफा है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक मर्तबा भी ये जिक्र नहीं किया है कि नमाज को अदा करो, नमाज पढ़ो, बल्कि उसके साथ नमाज को कायम करो, इस तरह के अल्फाज आए। आखिर नमाज को कायम करने और नमाज को पढ़ने में फर्क क्या होता है? फर्क क्या है ये बात समझने की है कि नमाज को कायम करना और नमाज अदा कर लेना, दोनों में फर्क क्या है? अल्लाह ताला ने बार बार ये ताकीद फरमाई नमाज को कायम करो। वजह क्या है? वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को जो सलात मतलूब है, जो इबादत मकसूद है, वो सिर्फ जिस्म के साथ नहीं, जाहिरी शक्लो सूरत के साथ मतलूब नहीं है, बल्कि जाहिरी शक्लो सूरत के साथ उसके जिस्म के साथ रूह भी होनी चाहिए। हम जानते हैं कि अगर हमारे जिस्म से रूह निकल जाए तो हमारी कोई अहमियत, कोई हैसियत रह जाती है? लोग हमको कब्रस्तान में दफन करने की तैयारी करते हैं अगर हमारे जिस्म से रूह चली जाती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत को जो सलात मतलूब है, वो जाहिरी शक्लो सूरत और जिस्म के साथ साथ रूह भी उसमें होनी चाहिए, ये मकसद है सलात का। और रूह किसको कहा जाता है? रूह कैसे नमाज में आती है? अगर नमाज को जाहिरी शक्लो सूरत के साथ साथ उसकी रूह का भी लिहाज रखा जाए और वो भी आपकी नमाज में शामिल हो जाए तो इसको इकामत सलात कहा जाता है। आइए, इकामत का माना है क्या आखिर अरबी जबान के अंदर, थोड़ा सा इसको भी समझ लें। लफ्ज इकामत का माना क्या होता है? अहले लुगत में लिखा है अकामा अश्शय, ये अरबी जबान में इस्तेमाल किया जाता है, या अकामा अलहूद वल बिना, किसी चीज को सीधा करना, दुरुस्त करना। कोई चीज ये स्टैंड टेढ़ा हो, आप उसको ठीक कर दें, सीधा कर दें, उसको इकामत कहा जाता है। कोई दीवार किसी मिस्त्री ने टेढ़ी बनाई है, अब उसको सीधा करना है, उसके लिए लफ्ज इकामत इस्तेमाल किया जाता है। गोया के जाहिरी और ठोस चीजों के साथ अगर इस लफ्ज का ताल्लुक हो तो उसको ठीक करना, उसको दुरुस्त करना, यह माना है इकामत का। और अगर इस इकामत का ताल्लुक किसी मानवी चीज से हो, जो चीज हमको नजर नहीं आ रही, उससे अगर इसका ताल्लुक हो तो उसके लिए उस चीज को उसके तमाम जुमला हुकूक के साथ पूरी तवज्जो के साथ बरूए कार लाना और उसको अंजाम देना, यह माना होता है इकामत का। और लुगत और डिक्शनरी में जहां इकामत सलात का माना बयान किया गया है, वो भी आप सुन लीजिए। कहा अकामत सलात, शरीयत ने अकीमुस सलात कहा है, कुरान ने अकीमुस सलात कहा है। क्या मतलब है इसका? लिखा है नमाज को उसके जुमला अरकान शराइत हुकूक और तकाजों के मुताबिक अदा करना, तादीन अरकान करना, नींव खुशू खुजू के साथ नमाज अदा करना, इसको कहा जाता है इकामत सलात। ये इकामत सलात का माना है। अदाए सलात, हम चाहे अच्छे तरीके से नमाज को अदा करें या हमारे अदायगी के तरीके में कोई नक्स हो, कोई कमी हो, वो भी नमाज अदा हो जाती है, आपसे उसकी फर्जियत साबित हो जाती है, दोबारा आपसे नमाज पढ़ने के लिए नहीं कहा जाता है। लेकिन इकामत सलात का मतलब यह है कि
नमाज को उसकी जाहिरी शक्ल के साथ साथ जाहिरी शक्लों में भी कोई कोताही नहीं होनी चाहिए, और उसकी जो रूह है खुशू और खुदू और दीगर उमूर उनके साथ नमाज को अदा करना, इसको इकामत सलात कहा जाता है। आइए थोड़ी सी इसकी तफसील उलमा ने लिखी है। इकामत सलात उलमा कहते हैं कि सिर्फ ये नहीं है कि आप नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाए बिदून आकलिन, बगैर समझे हुए आप नमाज के लिए खड़े हो रहे हैं, लेकिन आप नमाज को अलिफ से लेकर अल्लाह अकबर से लेकर और सलाम तक आप नमाज को समझते ही नहीं हैं। माफ फरमाइएगा, ये इकामत सलात नहीं, अदाए सलात हो सकती है लेकिन इकामत सलात नहीं है। बंदे को समझना चाहिए उसने अल्लाह अकबर कहा है तो क्या मतलब अल्लाह अकबर का, सुबहाना दुआए सलाह पढ़ी है या अल्लाह बाइत पढ़ी है, उसको मालूम होना चाहिए क्या मतलब है इसका, और सूरह फातिहा पढ़ता है मालूम होना चाहिए क्या मतलब, उसके बाद कुरान की सूरत पढ़ता है कोई मालूम होना चाहिए क्या मतलब है। ये और इसके अलावा दीगर जो नमाज की दुआएं हैं हमें मालूम होना चाहिए कि क्या इस दुआ में हम कह रहे हैं अल्लाह ताला के सामने खड़े होकर। तो सबसे पहली चीज तो यह है कि नमाज सिर्फ खड़े हो जाने का नाम नहीं है, उसमें जो अज़कार है जो दुआएं हैं हमारी समझ में आनी चाहिए, और बगैर नमाज की रूह के आप खड़े हो जाए यह भी इकामत सलात नहीं है। लेकिन कैसे इकामत सलात होगी, कहते होल युतियानो बेशुरूत सलात व अरकानिया व वाजिबातिया व सुननिया व आदाबिया अला अकमल वजह, कि आप इकामत सलात उसी सूरत में अदा करेंगे जबकि नमाज के सारे शराइत उसके अरकान उसके वाजिबात उसकी सुन्नतें उसके आदाब को मुकम्मल तरीके से अदा करें। यह है नमाज का जिस उसकी जाहिरी शक्ल, और रूह क्या है इसकी, आगे उसकी रूह सुनिए। कहा वला बुद्दा मिनल खुशू, नमाज के अंदर खुशू जरूरी है, और इब्न कय्यिम ने खुशू किसे कहेंगे, इब्न कय्यिम ने लिखा है कयामुल कल्ब बैन यदै रब बिल खुजू वत्तवल्लुम, यह माना है खुशू का, अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने जिस्म के साथ साथ हुजूरे दिल भी होना चाहिए, आपका दिल भी हाजिर होना चाहिए। आज भी इनकिसारी के साथ अल्लाह ताला के सामने दिल हाजिर करके खड़े होना, मैंने जिक्र किया था इससे पहले, इशारा किया था इस बात की जानिब, बहुत से लोग नमाज तो पढ़ते हैं नमाज में इनका जिस्म मौजूद रहता है लेकिन दिल कहीं और रहता है, घर रहता है कारोबार में रहता है बच्चों में रहता है बीवी में रह जाता है और दुनिया के वो सारे उमूर हैं, और हमारे पास दिल के साथ मस्जिद में आने के लिए वक्त ही नहीं है, और इंतजार करते हैं कि जैसे इमाम साहब सलाम करेंगे फौरन भाग लगानी है। गुजारिश आपसे ये है कि मस्जिद में आए तो थोड़ा सा वक्त लेके आए, अल्लाह के सामने खड़े होने के लिए आए यहां पर, अपने बॉस और आपका जो जिम्मेदार है उसके सामने खड़े होने के लिए नहीं आए। अगर आपकी ड्यूटी के वक्त आपका बॉस आपके सर पर खड़ा हो तो क्या कोई मुलाजिम कोताही करेगा अपनी ड्यूटी में, नहीं करेगा, आप यही जवाब देंगे आप अल्लाह के सामने खड़े होने के लिए है, ये हुजूर कल्ब है। और कहा वक्त तुमानी ना, इत्मीनान भी नमाज में जरूरी है, यह नहीं कि तू चल में आया वाली नमाज हो रही है, ना तो रुकू सही से करते हैं ना सजदा सही से करते हैं, कोई भी हमारी नमाज का जो जाहिरी रुकन है जाहिरी शक्ल सूरत है। और अफसोस यह होता है कि यह हाल हमारे मुक्तदियों ही का नहीं है, बाज मसाजिद में हमारे अइम्मा का भी यही हाल होता है कि आप अगर खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ना चाहें
और हर रुकन को सुकून के साथ अदा करना चाहे नमाज के जाहिरी शक्ल ही को सही तो आप अदा नहीं कर सकते। इतनी उजलत इतनी जल्दी नमाज में की जाती है, इसलिए ये इकामत सलात नहीं है हम जो कर रहे हैं। तो इत्मीनान भी होना चाहिए और क्या जरूरी है। वक्त तवाज़ु वल खुज़ू लिल्लाह, अल्लाह के सामने आजजी होनी चाहिए, तवाज़ु होनी चाहिए, इनकिसारी होनी चाहिए। बाज़ लोग नमाज में खड़े तो होते हैं लेकिन उनकी जाहिरी है तो हैत और शक्ल सूरत से क्या अंदाजा होता है, ऐसा लगता है कि ये जंग करने के लिए आए, लड़ाई लड़ने के लिए आए, ताकत का मुजाहरा करने के लिए आए। आप जज और मजिस्ट्रेट के सामने आपको अगर खड़ा किया जाए मुजरिम की हैसियत से या मामूली इंसान की हैसियत से, क्या हालत होगी आपकी, क्या कैफियत होगी आपकी। आप नमाज पढ़ने के लिए आते हैं किसके सामने खड़े, अल्लाह ताला के सामने खड़े हैं। लिहाजा आपकी जाहिरी शक्लो सूरत से भी यह मालूम होना चाहिए कि आप अंदाजे आप अल्लाह के सामने खड़े। आप किसी आम छोटे मोटे दुनिया के इंसान या हाकिम के सामने नहीं है बल्कि जो अहकमुल हाकिमीन है, सारे हाकिमों का हाकिम है, आप उसके सामने खड़े हुए। इसलिए नमाज में हमारे ऊपर यह कैफियत तारी होनी चाहिए। और क्या जरूरी है नमाज में, ये रूह है नमाज की जो मैं आपको बतला रहा हूं। और हम कुरान जो पढ़ते हैं नमाज के अंदर, सूरह फातिहा इसके अलावा जो सूरत पढ़ते हैं उस पर गौर व फिक्र भी करना चाहिए। और गौर व फिक्र कब करेंगे, जब हम उसका माना और मतलब समझते हो। हम तो माना और मतलब ही नहीं जानते, नहीं समझते। या बाज मौलवियों ने आपके दिमाग में यह शैतानी वसवसा डाला हुआ है कि यह कुरान समझना समझाना आपके बस की बात नहीं है। ये पुराने जमाने के जो अलमाए किराम थे, जो फुकाए किराम थे, ये इनका काम था। ये कुरान आपके समझने की चीज नहीं है, माफ फरमाइएगा। इस फिक्र को ठीक करने की जरूरत है। अगर आप पूरा कुरान समझने की कोशिश न करें, कम से कम नमाज में जो कुरान पढ़ते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते हैं, सूरह नास पढ़ते हैं और जो छोटी छोटी सूरतें पढ़ते हैं, कम से कम उसका माना तो समझने की कोशिश करें। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मौजूदा जमाने में बहुत सारी आसानियां पैदा की हैं, बहुत ज्यादा आसानियां हो गई हैं इल्म सीखने के लिए और सिखाने के लिए। उलमाए किराम ने ऐसी किताबें भी लिखी हुई हैं जिन किताबों के अंदर नमाज की सारी दुआओं का माना और मतलब मौजूद है कि अल्लाह अकबर का क्या मतलब है, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा बारिक पढ़ते हैं उसका क्या तर्जमा है, सूरह फातिहा का क्या तर्जमा है, और उसमें जो छोटी छोटी सूरतें हैं या अम्मा पारा पूरा तर्जमा किया हुआ है जो सूरतें अक्सर हम नमाज में पढ़ते हैं इसका क्या मतलब है। अगर हम समझेंगे कि नमाज में क्या पढ़ रहे हैं तब ये इकामत सलात होगी भी जरूरी है। और क्या जरूरी है कि जो नमाज हम अदा कर रहे हैं उसके आसार उसके असरात हमारी जिंदगी में भी नजर आना चाहिए। हुस्न अखलाक दूसरों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए अगर आप नमाज पढ़ते हैं, ये बात समझ में आती है। लेकिन अफसोस के साथ मैं ये बात जिक्र करता हूं कि आम लोगों की शिकायत है या बहुत सारे लोगों की शिकायत है जो नमाजी जिनको कहा जाता है, जो बजाहिर मस्जिद में हाजिरी देते हैं और जाहिरी उनकी शक्ल सूरत ठीक ठाक है, चेहरे मोरे से हैत से मुसलमान मालूम होते हैं, उनका अखलाक इंतहाई घटिया और गिरा हुआ होता है। नमाज ये नहीं सिखाती है, नमाज हुस्न अखलाक की तालीम देती है। हमारी जिंदगी में भी उसका असर नजर आना चाहिए, बेहयाई से दूर होना चाहिए, नमाज का फायदा है। अगर तफसील का मौका मिला तो मैं आइंदा जिक्र करूंगा तफसील से,
बुरी बातों से दूर रहना चाहिए, गुनाहों से बचना चाहिए। ये सारे तकाजे हैं नमाज के, ये चीजें नमाज की रूह है, इसके बगैर नमाज का तसव्वुर नहीं किया जा सकता है। और अगर इन सारी बातों को एक जुमले में मैं कहूं आपके सामने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को हजरत जिब्रील ने बतलाया था कि इबादत बंदे को कैसे करनी है, फरमाया था अन ताबुदल्लाह का अन्नका तराहु फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, कि आप अल्लाह की इबादत ऐसे करें जैसे आप उसको देख रहे हैं। आप ऑन ड्यूटी है, आपका बॉस आपके सामने बैठा हुआ है या खड़ा हुआ है, तो आपकी हालत आपकी कैफियत उस वक्त क्या होगी? क्या आप ड्यूटी में कोई कमी करेंगे, कोई कोताही करेंगे? नहीं करेंगे। या आपका बॉस सीसीटीवी कैमरे लगा के कंट्रोल रूम में बैठा हुआ है, सारे मुलाजिमों की निगरानी कर रहा है, वहां से देख रहा है कौन मुलाजिम कैसे काम कर रहा है, ठीक कर रहा है नहीं कर रहा है, जहां ये इंतजाम हो, जहां से कंट्रोल किया जाता हो, निगरानी की जाती हो मुलाजिमीन की, तो क्या ऐसे मुलाजिमीन ड्यूटी में कोई कोताही करेंगे? नहीं करेंगे। लेकिन अफसोस होता है कि हम अहकमुल हाकिमीन के सामने या मस्जिद में खड़े होते हैं, लेकिन इसके बावजूद बस जल्दी से किसी तरीके से उल्टी सीधी नमाज हो जाए और मामला खत्म हो जाए और यहां से चले जाए, इस फिक्र में हमारी नमाज होती है, तो ये इकामत सलात नहीं है। और मुख्तसर अल्फाज में इब्न कय्यिम ने इसका माना बयान किया है कि इकामत सलात का माना क्या है, आइए वो भी देख लेते हैं। इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं हुआ इकामत हुआ जाहिरन व बातिनन, जाहिरी तौर से और बातनी तौर से नमाज को कायम करना, यह मतलब है इकामत सलात का। जाहिरी तौर से कायम करने का क्या मतलब है? फ़इकामतु ज़ाहिरन बेतमाम शुरूतिहा व अरकानिहा व वाजिबातिहा व सुन्नतिहा व आदाबिहा, जाहिरी तौर से नमाज को कायम करने का मतलब यह है कि हम उसके तमाम शराइत, तमाम अरकान वाजिबात और सुनन और आदाब के साथ नमाज को अदा करेंगे, जाहिरी तौर से नमाज को कायम करना है। बातनी तौर से इकामत सलात का क्या माना है? कहते हैं इकामत हुआ बातिनन बिल खुशू वस्तेजारिल कल्ब फिया, खुशू के साथ नमाज अदा करना, हुजूर दिल के साथ नमाज अदा करना। और उसके बाद कहते हैं फल खुशू हुआ लुब्बुस सलात व रूह हुआ, खुशू और खुजू जो हम कहते हैं ये नमाज के लिए क्या है? ये नमाज का मग्ज है। ये कहा हुआ लुब्बुस सलात व रूह हुआ, और ये खुशू और खुजू नमाज की क्या है? रूह है। इसके बगैर नमाज का तसव्वुर नहीं किया जा सकता है। और उलमा ने यह भी लिखा है कि खुशू होगा कैसे? वल खुशू यकून बेफहमे मा यकूल वल मुसल्ली व यफालहू, नमाज में खुशू कैसे आएगा? यह बहुत बड़ा मसला है। और बहुत दफा लोग पूछते भी हैं कि नमाज में खुशू और खुजू कैसे पैदा किया जाए, ये एक भी मसला है। उनमें सबसे ज्यादा बुनियादी चीज जो हमारे लिए मुआविन और मददगार हो सकती है कि नमाज पढ़ने के दौरान कारोबार का ध्यान ना आए, बच्चों का बीवी का ख्याल ना आए, और जो दुनियावी झमेले हैं उनके ख्याल आपके दिलो दिमाग में नमाज के दौरान ना आए, उसका सबसे आसान तरीका और सबसे अहम तरीका क्या है? वो ये है यफहमु मा यकूलहु अल मुसल्ली व यफअलु, नमाज पढ़ने वाला जो कुछ कह रहा है और जो कुछ कर रहा है वो उसको समझता हो, समझे वो उसको। ये खुशू और खुजू का सबसे अहम तरीन और आसान तरीन और शॉर्टकट तरीका है कि आपकी नमाज में आपकी इबादत में खुशू और खुजू कैसे पैदा होगा। और इसकी ताईद वैसे एक हदीस के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
یہ جملہ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کے رسول نے فرمایا لیس للمرء من صلاته الا ما عقل منها, لیکن یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں, ہاں صحابہ کے اقوال ہیں اور ان کے بعد میں جو آنے والے لوگ ہیں ان کے بزرگ ہستیوں کے اقوال اس طرح کے ہیں, اور یہ شریعت ہی کی روشنی میں انہوں نے یہ باتیں کہی ہیں. اور ابن قیم آخر میں لکھتے ہیں وَهَذَا بِاجْمَاعِ السَّلَفِ, اس امت کے اسلاف کا اجماع اتفاق ہے کس بات پر؟ أَنَّهُ لَيْسَ لِلْعَبْدِ مِنْ صَلَاتِهِ إِلَّا مَا عَقَلَ مِنْهَا وَحَذَرَهُ بِقَلْبِهِ, بندے کو اس کی نماز پر اجر و ثواب اتنا ہی ملے گا جس قدر وہ نماز کو سمجھتا ہے, جس قدر حاضر دل ہو کر نماز ادا کرتا ہے اسی پر اس کو اجر و ثواب ملتا ہے. اب آپ اپنا اندازہ لگائیں کہ آپ کتنی پرسنٹ نماز سمجھتے ہیں اور آپ کتنے پرسنٹ آپ کا دل نماز میں حاضر رہتا ہے, اسی حساب سے آپ کو اجر و ثواب ملنا ہے. آئیے, یہ بات ابن قیم نے نہیں کہی, ابن عباس مشہور صحابی رسول ہیں, انہوں نے یہ بات کہی ہے ابن تیمیہ نے اپنے فتاوی میں, اور بھی دیگر علماء نے اس جملے کو ذکر کیا ہے. ابن عباس کہتے ہیں لیس لک من صلاتک الا ما عقلت منها, آپ کو اپنی اسی نماز کا اجر و ثواب ملے گا جسے آپ سمجھتے ہیں, سمجھ کر آپ جو پڑھتے ہیں اسی پر آپ کو اجر و ثواب ملتا ہے. یہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے. اور اسی سلسلے میں ایک صحابی اور عمار ابن یاسر ابن مبارک نے اپنی کتاب الزہد کے اندر اس کو ذکر کیا ہے. صحابی رسول کہتے ہیں لا یکتب للرجل من صلاته ما سہا عنہ, بندے کے لیے اس کی نماز پر اجر, اس نماز کا اجر نہیں لکھا جاتا ہے. کس نماز کا؟ جس میں بندہ غافل ہوتا ہے, غفلت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے. غفلت کی بہت ساری شکلیں صورتیں ہو سکتے ہیں, اور سب سے بڑی غفلت تو یہی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور اس سے مناجات کر رہے ہوتے ہیں, سرگوشی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ ہم کہہ کیا رہے ہیں. یہ بھی غفلت ہے. اور بہت سارے خیالات نماز کے دوران ہمارے دل میں آتے رہتے ہیں, یہ بھی غفلت ہے. بہت ساری شکلیں اس کی ہو سکتی ہیں. غفلت والے کو اجر و ثواب نہیں ملتا ہے غفلت کے ساتھ پڑھتا ہے. اور آئیے, مشہور محدث سفیان ابن سعید الثوری کہتے ہیں یکتب للرجل من صلاته ما عقل منها, کہا بندے کو اس کی نماز کا, اسی نماز کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے جس حصے کو نماز کے وہ سمجھتا ہے. اللہ سے کیا کہہ رہا ہے, کیوں کہہ رہا ہے, کس کے سامنے کھڑا ہے, یہ ساری باتیں سمجھتا ہے تبھی اجر و ثواب بندے کو ملتا ہے. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا اجر و ثواب کس کو ملتا ہوگا. ہر شخص اپنے بارے میں سوچ سکتا ہے ہم کس قدر نماز کو سمجھتے ہیں, اس کے اذکار کو جانتے ہیں, کس قدر ہمارا دل اللہ رب العزت کے سامنے حاضر رہتا ہے. ہر شخص اپنے بارے میں یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ وہ کیسی نماز پڑھ رہا ہے. اور یہ جو بات کہی گئی ہے اس کا ثبوت, اس کی دلیل قرآن سے موجود ہے, قرآن میں بھی موجود ہے. اور میں یہ بات بار بار کہتا ہوں, اور میں اس سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں, یہیں سے ذکر کر چکا ہوں, اللہ رب العزت کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا حتی تعلموا ما تقولون. یہ آیت اب منسوخ ہو چکی ہے, قابل عمل نہیں ہے, لیکن ہمارے لیے اس منسوخ آیت میں بھی عبرت کا سامان موجود ہے جو ہماری موجودہ صورتحال ہے اس کے تعلق سے. آیت منسوخ ہے, آیت یہ ہے کہ اے ایمان والے لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے قریب نہ جاؤ. کس وقت؟ اس وقت جب تم نشے کی حالت میں ہو. ایک وقت تھا اللہ تعالیٰ نے
पहले ईमान को मना कर दिया था कि नमाज का वक्त जब करीब आ जाए तो शराब नहीं पीनी है। अभी शराब की हुरमत नहीं आई थी, उस वक्त की बात है। शराब नहीं पीनी है अगर नमाज का वक्त करीब हो जाए। वजह क्या थी? वजह आगे अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाई, हत्ता तालमु मा तकुलून, यहां तक कि जो कुछ तुम कह रहे हो नमाज में, अल्लाह अकबर, सुभानक अल्लाह, अल्लाहुम्मा बाइद, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इसको समझो। समझ में आए? दुआ कर रहे हो या बद्दुआ कर रहे हो? नशे की हालत में तो इंसान अपने लिए बद्दुआ भी कर लेता है, कर सकता है। मना कर दिया गया नशे की हालत में नमाज अदा नहीं करनी है, इसलिए कि तुम्हें कुछ समझ में नहीं आएगा कि तुम क्या कह रहे हो। तो नमाज का मकसद क्या था? अल्लाह ने बयान फरमा दिया कि समझना है जो कुछ हम अल्लाह के सामने कह रहे हैं। नशे की हालत में नमाज अदा नहीं करनी है। क्यों? इसलिए कि नशे की हालत में आपको पता नहीं चलता है कि आप क्या कह रहे हैं। तो ये तो शराब का नशा था जिससे अल्लाह ताला ने उस वक्त मना फरमा दिया, ताकि समझ में आए जो दुआएं इसकार आप कह रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। लेकिन मैं अगर ये कहूं कि हमारे हम भी नशे में हैं, हम भी नशे की हालत में मस्जिद में आते हैं, अल्लाह ताला ने वहां तो मना किया हुआ था, वो लोग इस पर अमल भी करते थे, नमाज के वक्त से वक्त होने से पहले तैयारी करते थे, शराब नहीं पीते थे, तैयारी करके मस्जिद में आते थे। लेकिन हम तैयारी करके मस्जिद में नहीं आते, नशा छोड़कर मस्जिद में नहीं आते हैं। हमारे ऊपर नशा किस चीज का है? दुनिया का नशा है, कारोबार का नशा है, औलाद का नशा है, दौलत का नशा है, और न जाने जिंदगी के कितने नशे हैं। हम अपनी हालत और कैफियत को समझते ही नहीं है कि हम अल्लाह के सामने खड़े हैं या किसी इंसान के सामने खड़े हैं या दुनिया के हकीर मखलूक के सामने खड़े। बेशुमार चीजों का नशा हमारे ऊपर इस कदर गालिब हो चुका है, और कौम की हालत तो यह है कि अक्सरियत मस्जिद में आती ही नहीं है। जुमाए के दिन सिर्फ कुछ लोग नजर आ जाते हैं। इस मोहल्ले में इतने ही मुसलमान नहीं है जितने इस मस्जिद में या मोहल्ले की मस्जिदों में नजर आते हैं। बेशुमार मुसलमान है जो कारोबार के नशे में, घाटे के नशे में, न जाने किन किन चीजों के नशे में मस्जिद में हाजिर नहीं होते। इस तरीके से ये इकामत सलात नहीं होती। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही माने में इकामत सलात की तौफीक अता फरमाए, और आज ही से ये कोशिश करें। मेरी दरखास्त है, चाहे बूढ़े लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, नौजवान हैं, हमारे बच्चे हैं, नमाज की दुआ तर्जमे के साथ हमारे पास होनी चाहिए, हमारे घर में होनी चाहिए, ताकि हम समझ सके कि हम अल्लाह ताला के सामने क्या कह रहे हैं, उससे क्या मांग रहे हैं, किस चीज की तौफीक तलब कर रहे हैं। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में आपसे गुफ्तगू होगी। वह आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।